हेलो एवरीवन। जिन लोगों को एसिडिटी रहती है, खट्टी ढकारें आती हैं, कई बार क्या होता है ढकार के साथ खाना हमारे गले में आ जाता है। अगर इस तरह की प्रॉब्लम है तो क्या करें? सबसे पहले सुबह उठकर एक गिलास पानी पिए, रूम टेम्परेचर पर। गर्म पानी नहीं पीना है। दूसरा, आपको क्या करना है, जब भी आप खाना खाएं चबा चबा कर खाएं। जो हमारे दांतों का काम है वो आंतों से ना कराएं, इसलिए दांतों का काम दांतों को करने दें। तीसरा क्या करना है, कोई भी मील लेने के बाद आपको वज्रासन में बैठना है। जब हम वज्रासन में बैठते हैं तो जो हमारा पूरा बॉडी का वेट हमारी पिंडलियों पर आ जाता है। पिंडलियों की जो वेन्स हैं उनका सीधा कनेक्शन हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम से है। इसलिए आप खाने के बाद 5 मिनट वज्रासन में बैठें, आपकी जो ये प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। थैंक यू।